तो आज हम लोग पी स्मार्ट Fig-LX1 को जो है डाउनलोड करना सीखेंगे। तो इसके लिए हमें EFT Pro मॉड्यूल की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे EFT Pro जो है हम लोग ओपन कर लेते हैं। यहाँ से हमने Huawei मॉड्यूल को सेलेक्ट करना है। और ये हम लोग टेस्ट पॉइंट के थ्रू जो है डाउनग्रेड करेंगे। तो टेस्ट पॉइंट का क्या तरीका होगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि आपने क्या करना है। पहले हम यहाँ पे सेटअप कर लें। यहाँ से आपने अनब्रेक पे क्लिक करना है, टेम्परेरी अनलॉक। यहाँ से मॉडल सेलेक्ट करेंगे Fig-LX1। अब हम लोग आ जाते हैं मोबाइल की तरफ। तो आपको मैं बताता हूँ कि टेस्ट पॉइंट से कैसे करेंगे। आपने पी स्मार्ट का जो बैक कवर है वो खोल लेना है। और यहाँ पे आपको एक छोटा सा सर्कल नज़र आ रहा होगा जो पी स्मार्ट का जो है टेस्ट पॉइंट है। तो आपने ट्वीज़र की मदद से या सीज़र की मदद से इस पॉइंट को शॉर्ट करना है। यहाँ पे आपको मैं पॉइंट दिखा देता हूँ। ये छोटा सा पॉइंट, ये जो है आपका टेस्ट पॉइंट है। इसको आपने ऐसे कनेक्ट करना है, यहाँ से शॉर्ट करना है और इसके शॉर्ट करने के बाद आपने पीसी के साथ कनेक्ट कर लेना है। तो अब यहाँ पे मैं जैसे ही कनेक्ट करूँगा इसे, तो ये सिस्टम जो ऐसे डिटेक्ट कर लेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इस तरह आपने इसको टेस्ट पॉइंट के थ्रू कनेक्ट करके बूट लोडर जो है अनलॉक करेंगे। तो आपने स्टार्ट कर दिया, थोड़ी देर में बूट लोडर जो है वो अनलॉक हो जाएगा। बूट लोडर अनलॉक होने के बाद आपने इसको फ्लैश करना है। फ्लैश भी आपने फास्ट पोर्ट में करना है। यहाँ से आपने सेलेक्ट करना है फास्ट, ये सेलेक्ट करके यहाँ पे आपने फ़ाइल लगा देनी है जो कि आपने डाउनलोड की होगी। ये ऑलरेडी मैं डाउनलोड कर चुका हूँ, ये आपको नेट से अवेलेबल होगी, वहाँ से आराम से मिल जाएगी। तो आपने इस तरह इसे फ्लैश कर देना है। तो ये आपका पी स्मार्ट जो है वो डाउनग्रेड हो जाएगा। अब आप इसकी FRP रिमूव कर सकते हैं।